Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
वैष्णवेभ्यो नमो नमो महामदन्याय कृष्ण प्रेम प्रदाय कृष्णाय कृष्ण भक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः यं अंगश्यामलिं षडाभिरभितो मन्दीर्घचण्डेश्वर राधास्कंदोज्वल नोबेल पुरस्कार
ওজন কথা রান্না করতে মাত্র চলে লোক সমাজে কেন এই শুনেই তোমার লোক যত ছিল একটা বারতে রেগে গেল আমরা শুনতে চাই না সভা ভঙ্গ হয়ে গেল তখন নির্মাণে দেখলেন যে সেই তো সভা ভঙ্গ হয়ে গেল আমার প্রচার যা ছিল নষ্ট হয়ে গেল তখন তিনি প্রভুপাদকে দেখলেন এই সিদ্ধস্বরূপ আমাদের প্রচার সব নষ্ট করে দিল আর কেউ কথা শুনতে রাজি নয় আজকে বলে দিয়েছে রাম সাগর রবীন্দ্রনাথকে আর বিবেকানন্দকে বলে প্রভুপাদ ও শুনে প্রভুপাদকে গ্রাম করলেন যে আমার লাখ টাকা প্রচার সিদ্ধস্বরূপ আছে এর লোক সত্য বস্তা বিচাই আমি শীঘ্রই আসছি তোমরা চিন্তা করো তখন প্রভুপাদ সেই নিজে গেলেন বিরাট সভা আবুক আর তার মধ্যে তিনি গম্ভীর ভাবে সবগুলিকে ঠিক করে তখন ওখানকার লোক ছিল গৌরী মঠে বহু লোক আসছে এই সিদ্ধ ব্রহ্মচারী প্রথমে ব্রহ্মাদার নিকটে দীক্ষিত হয়ে কুদিন থাকা পরে দেখলেন যে এখানে তো দেখছি যে প্রভুপাদের যত সমস্ত ছিল উচ্চ শিক্ষে বয়স পুরন্দর এখানে তো আমার মতো লোকের চলবে না তখন আবার পানি চলে যান আর সেখানে গিয়ে আবার পড়া দিতে পারে আর কোনো তারি পূর্বে সব ছিলেন শেষে মুক্তারি মানে হয় একটা বকিলের মত আজকাল মুক্তারি নাই তখন কোন দিনে পরে গুরু মহারাজ দেখলেন যে সে সিদ্ধান্ত চলে গেল সেটা তো বহু ভালো ব্রহ্মচারী তার দ্বারা প্রচার হয় এই জন্য তিনি পাড়ি গেলেন না আর তার কাছে কয়েকদিন থেকে বুঝিয়ে শুনিয়ে আবার ধরে নিলেন তখন থেকে কৃপা শ্রী গান্ধী মহারাজ আমাদের গুরুকে গুরুদেবকে এই আদর এবং শ্রদ্ধা করতেন কোন সময় গুরু মহারাজ আর এই সিদ্ধ স্বরূপ ব্রহ্মচারী তিনি বয়সে ছোট ছিলেন গুরু মহারাজ তারা ওই কি উত্তরপাড়া মঠ থেকে কোথায় হাবড়াতে বাজারে যে তরকারি ভিক্ষা এসেছিল সেটি দু বোরা তরকারি হয়েছিল সবজি একটা বড় ব্যাগ একটা ছোট ব্যাগ তখন গুরু মহারাজ ধরেছেন বড় দিয়ে আমি এটা নিয়ে যাবো ওয়ান ফাইভ আর সিদ্ধস্বরূপ মহারাজ টানাটানি করছেন যে আমি নিয়ে যাবো গুরু মহারাজ যে আমি বড় বয়সে অতএব আমি বলি উনি বলি আমি ছোট বয়সে অতএব বড় ভাই যে বড় কেন আমি দিব আমি পরস্পর টানা সে পর্যন্ত সিদ্ধস্বরূপ ব্রহ্মচারী নিয়ে ওখান থেকে দু তিন মাইল মাথা যে করে কিরকম হয় গুরুপাল চন্দ্রের সেবা এইরকম ভাবে আমরা যদি করতে পারি গুরু সেবা তাহলে তা আমাদের মঙ্গল আমাদের গুরু মহারাজ অত বড় জমিদারের ফ্যামিলি হয়েও জমিদারের রাজকুমারের কোমল অঙ্গ আর প্রভুপাদে পয়সা ভিক্ষা করবার জন্য দুবার নিলাম গড়ের মাঠে ভিক্ষা করে ওখানে একটি গাছের তলাতে শুয়ে আছে আর সেই সময় প্রভুপাদ কোথাও যাচ্ছিলেন আর ওই সময়তে তাহার ড্রাইভার দেখে বললেন দেখো এখানে দেখুন বিনোদ বিহারী এইখানে দুপুর বেলা ক্লান করে তখন প্রভুপাদের
এইরকম ভাবে দূর সেবা করেছে। আর আমরা অল্প সেবা দেই বাস আমি বাড়ি যাব। তাহলে বলেন কি রকম তারা কঠোর বৈরাগ্য কঠোর তারা গুরু মহারাজের কঠোর বৈরাগ্য নি দেখি এই গুরুকে পাস সিদ্ধান্তি মহারাজ আমাদের গুরু মহারাজ অপ্রকট হওয়ার পরে আমরা তাকে সম্বাদি তিনি সঙ্গে সঙ্গে এসে তাহার সমাধি যত কার্য নিজে নির্দেশিত দাঁড়িয়ে সব কিছু করে আর শুধু তাই নয় আমাদের বহির বেদান সমিতি এটা তখন হয় নাই তিনি কে প্রেসিডেন্ট থাকবেন কে ভাইস প্রেসিডেন্ট থাকবেন কে সেক্রেটারি থাকবেন কে কি কি থাকবেন সবগুলিকে বসে ঠিক করিয়ে দিয়ে আমাদেরকে আমাদের রাস্তার উপরে দেয়াটা পর্যন্ত সব ব্যবস্থা নাই তো আমাদের কাজে কি হচ্ছে আমরা তাহার চির রেডি আছি আমি মাঝে মাঝে তাহার দর্শন করতে তার মঠে যেতাম এই কলকাতা মঠে আর পুরি মঠে তিনি আদর করে বেশ ভালো করে রস গোল্লা মঙ্গা দিতেন আর আমাদেরকে দিতেন প্রীতি করতেন তিনি সাহিত্যবিদ ছিলেন তিনি তাহার শিক্ষাগুরু পাতি মহারাজের পৃথক শ্রী ভগবদ গীতার বলদেব বিদ্যাভূষণ তিনি প্রকাশিত করেছিলেন তাকে আবার প্রকাশিত করবে তারপরে নিজে বিশ্বনাথ চক্রবর্তী সাধু গীতা নিয়ে সম্পাদন করে দিয়ে তিনি ছাপিয়ে জগতের উপকার করেছিলেন আমি তাহারই ওই দুটা এডিশন দেখে হিন্দিতে আমি করেছি শুধু তাই নয় উজ্জ্বল মধুসূদন কিরণ বনাম কিরণ বনাম এটিকে বিশ্বনাথ চক্রবর্তী ঠাকুর দেবী করেছেন তাহার দেখেও আমি হিন্দি সংস্করণ করেছি শুধু তাই নাই প্রভুপাদের ইচ্ছা ছিল যে বেদান্তের বলদেব বিদ্যাভূষণের প্রকাশিত বহু চেষ্টা করে বহু খরচা করে বড় বড় পণ্ডিতকে নিয়ে বৃষ্টি বলদেব বিদ্যাভূষণের টিকা আর তাহার বিবৃতি ইত্যাদি বিশেষভাবে থেকে লিখেছেন যাতে জগতের কল্যাণ হোক এই রকম এডিশন কোন পূর্বে ছিলেন আমার ইচ্ছা আছে যে সে তার ওই আধার করে আমি বলদেব বিদ্যাভূষণের গোবিন্দ ভাষ্য আমিও করব আর যারা দশটি উপনিষদের মধ্যে ঈশ্বর গোপাল তাকে ইত্যাদি গ্রন্থ করেছিলেন যেগুলি ছিল না সেই সব প্রকাশ করে আর জগৎকে তিনি উপকার করেছেন আজকে আমরা তার শুভ আবির্ভাব অতিথিকে তার চরণেকে পুষ্পাঞ্জলি প্রদান করে যেরকম তাহার গুরু নিষ্ঠা ছিল সাহিত্যে প্রকাশ করেছেন আমি আমরা সকলে তাহারি অনুসরণ করতে পারি গৌ প্রেমানন্দে He was very dear to the Vaishnavas, especially to Jagadguru Srila Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur. He appeared in Bangladesh, and from the beginning of his life, he had manifested great faith in Dharma.
religiosity. After studies, he was attracted to this life by Sri Puttaparthi Bharati Maharaj, and upon hearing his katha, he took complete shelter of the feet of Srimati Siddhanta Saraswati Thakur. That time his name was Siddhasuru Ramachari. But when he came to the monk, what did he see? Oh, all the Vaishnavas are here, all the disciples of Srimati Siddhanta Saraswati Thakur, all are very grave and very learned persons. Then he thought, I am not fit to stay here. Therefore, he returned to his house to continue his law studies. That's why Mahatma Gurudev, he saw this Siddhasuru Ramachari, he is a very high class devotee, but he has left. Therefore, Mahatma Gurudev went to his village and again brought him back to the Gaudiya Mutha. That time, also, he had one famous incident is there. The disciples of Srimati Siddhanta Saraswati Thakur, headed by Puttaparthini Maharaj, they went to Dhaka, Bangladesh, for preaching. At that time, they arranged a huge meeting in the town hall, and all the senior persons of Dhaka were invited. That time, Puttaparthini Maharaj and other devotees gave their lecture, and they asked Srimati Ramachari if he could speak something. So he stood up and he attacked the two main heroes of Bangladesh. One is Sri Vivekananda, the other one is Sri Rabindranath Tagore. He said this, Rabindranath Tagore, who won the Nobel Prize for writing, he is Ram Chagal. Ram Chagal means a big male god of a long beard. And Vivekananda, his name is Vivekananda, means the happiness of foolishness. Vivekananda. Then, because he went to the West and preached his preaching. Why? He told, because Vivekananda he told, Yotu Mok Toku Ko. Understand? And Rabindranath Tagore, he was against our Hindu Dharma. Brahmavadi. So he cut his their argument. भगवान के पावर All paths lead to the same goal. It doesn't matter what path you choose, it will all go to Bhagavan. But this is all foolish. Therefore, Sri Siddhasuru Ramachari gave him the name Vivekananda, means foolishness. And Rabindranath Tagore, he also was a Brahmavadi in his personalness, and he wrote something of the Gita, made his own Gita, and he got the Nobel Prize. Therefore, he is Ram Chagal, because he wore a very long beard like a goat. So when he said this, people went crazy and they began shouting and the whole assembly was completely destroyed. There was no more preaching. Actually, I heard people were throwing chairs and rising actually. That time Puttaparthini Maharaj, you can imagine how sad he was. All his preaching he'd been working up had been demolished. Then he wrote a telegram to Srila Prabhupada. This Siddhasuru Ramachari has destroyed our preaching in Bengal. So when Srimati Siddhanta Saraswati Thakur heard that, he became very happy and said, that Siddhasuru Ramachari has performed millions of dollars worth of preaching. I am coming there to prove that every single thing he said was completely true. So when Srimati Siddhanta Saraswati Thakur came and everyone knew the conception of Gaudiya Math, Ram Chagal and Vivekananda, then they came to be the conception of Srila Prabhupada, who in a very grave and deep manner explained these philosophical truths. There was another famous story. Our Father Gurudev and Sri Siddhasuru Ramachari, they used to collect bhiksha with donation of vegetables. Then there were two bags. One was very big and one was very small. Therefore, Sri Father Gurudev said, I will take the big bag. I am the big brother. Then Siddhasuru Ramachari said, no, I will take the big bag because I am the small brother. How I can make the big brother perform all hard labor? They were both arguing about the sucking bag. And who took the big one? Sri Siddhasuru Ramachari, he ended up taking the big bag and selling, and Prabhu Gurudev got the small one. Therefore, this is a teaching we should not think, oh, Guru Seva is very difficult. That much Guru Seva we can perform,
that one should achieve auspiciousness in our life. Come today with someone from such a high family, and he's hardly lived for very soft, but still he engaged in extreme types of Guru Seva and manifested great renunciation. One time Chief Hanukkah, who was very tired from collecting donations, he was sleeping under one tree with a donation box under his head. That time Chief Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur was driving, and the driver said, "Look, look, it's Vinod Brahmachari." Then Chief Prabhupada, when he saw that, he began weeping. He is such a young boy, he has given up everything for the service of Bhagavan and performing such hard Guru Seva. That time Prabhupada's eyes filled with tears. Especially, we are especially indebted to Sri Swarup Siddhanti Maharaj, because Sri Padmakurudev, when he left this world and entered into Samadhi, then Sri Swarup Siddhanti Maharaj, he came and performed the Samadhi. Also that time, how to run the society after the disappearance of Padmakurudev, then they did not have so much of an idea. So Sri Siddhanti Goswami Maharaj, he came and said, "Oh, you shouldn't. President should be there, Vice President should be there, this should be married, this should be down." He made the legal documents. Devagrita said, "We are so much indebted to him from setting us on the right path from the very beginning." And Grita said, often Grita used to go there and see him in the mud. He had muds in Kolkata, Navadvip and Puri. Then Sri Siddhanta Maharaj was always very happy. "Oh, the Rama is at him. Oh, the Rama has come," and he would give him rasgullas. He was also a very learned person. He put the commentaries of Sri Vishwanath Chakravarti from the Bhagavad Gita from Sanskrit to Bengali. Not only that, he translated the three books of Sri Vishwanath Chakravarti Thakur, Bindu, Kiran, and Kanam. He put them into Gurudev. Gurudev said, "I use these editions to compose my Hindi editions of those same three books." Especially, he put the Govinda Bhasya of Sri Balabhadra from Sanskrit to Bengali. Gurudev said, even for very, very learned persons, that book is very, very difficult to understand. And Gurudev said, "I am hoping that I will also translate from his edition from Bengali and put it into Hindi." Especially the 10 main Upanishads, Isha, Khan, Katar, Gopal Tapani Upanishad, he translated all of them into Bengali. So he was most expert in scriptures and most expert in Hari Bhajan. And today is his appearance day. Go Premanandi! नहीं किया, लेकिन मेरे गुरुदेव
मेरे चौकी पकड़ कर की जोर जबरदस्ती हमारे भजन करने का इच्छा नहीं आने पर ली हुए के अधम को अत्यंत अत्यंत अपराध की संस्कार व्यक्तियों की जो अपना चरण में आश्रय ले करके हमें जो विरोध भजन में हमें हमने विद्यु में किया है उसके उनके चरण में नाम सीरम ऋणी एवं उनका चरण में आभार अभिनय करते हैं। इसलिए जितने सारे प्रभुपाद का जितने सारे परिकर है वो कोई साधारण व्यक्ति नहीं है, ये सबके सब महाप्रभुपाद विजय जय नहीं। प्रभुपाद जब स्वयं बड़े दुखी होकर के गुरुवर्गों का बहुत कुछ आदेश को पा करके जब वो दुखी हो रहे थे कैसे जगत में प्रचार प्रसार और गुरुवर्गों का इच्छा कैसे पूरी करेंगे, उसी समय स्वयं महाप्रभु उनको प्रकट होकर के दर्शन देकर के बोले कोई चिंता मत करो केवल तुम प्रचार आरंभ करो, मैं सबके सब पीछे जन बल धन बल सब कुछ मैं भेज रहा हूँ। सचमुच से प्रभुपाद का कितने सारे परिकर है जैसे महाप्रभु उसी जगत में सपार्थ शिव धाम की सभा बदल पूरा परिकर समय इसी जगत में आए उसी तरह का प्रभुपाद जी राधारानी का आदेश पर प्रभुपाद जी अकेले ही आए नयन मणिमंजरी संपूर्ण अपना परिकर को लेकर के आए। इसलिए महाप्रभु जैसे एक एक अपना परिकर को करा एक एक अपना अभिषेक को उन्हें स्थापित किया किंतु प्रभुपाद जी उनका शिष्य प्रभुपाद का शिष्य भी कोई साधारण नहीं थे, नहीं तो हम अपना भक्ति प्रज्ञान के सब गोसाई महाराज के जो जीवन श्रवण करते हैं गुरु जी को प्रति कितने समर्पण भावना अपना प्राण को हाथ के मुट्ठी में ले करके संख्यात वृद्धों के सामने आ जाना कि अपना बेटा भी पिताजी में नहीं करेगा। इसलिए अगर कोई अपना निजी जन नहीं होने पर जब भक्ति प्रज्ञान के सब गोसाई महाराज आए प्रभुपाद उनको प्रश्न करते हैं कि तुम अभी तक कहाँ था, तब वो कहते हैं बलगुरुदेव आप अभी तक मुझे याद नहीं किया है, जब आपको याद किया तब मैं आपको पास में आ गया। तो इससे पता चलता है इनके साथ में कितने गंभीर संबंध है और कई जब खुद का निवेदन है, इसलिए इतने सारे प्रभुपाद का परिकर है वो कोई साधारण नहीं, वो सबके सब प्रभुपाद का अपना निवेदन एवं संपूर्ण परिकर के साथ में आए। और प्रभुपाद किसको द्वारा एक एक अलग रूप किसको ऊपर किसने बड़े बड़े भक्त स्थापन में तुरंत रहते किसने दीक्षा में तुरंत रहे हाँ दीक्षा में तुरंत हमारे भक्ति सारा गोस्वामी महाराज किसने पूरा मठ मठ को गाने के मंत्र में एकदम तुरंत रहे जिसमें हमारे भक्ति प्रज्ञान केशव गोस्वामी महाराज उसमें कोई एकदम आंधी तूफान ला देते थे, उसमें मेरे गुरु जी को कहते थे कि पूरा आंधी तूफान लाने वाले पर ये आंधी तूफान को ठंडा करने के लिए जैसे भक्ति और श्रीधर महाराज जाकर के फिर आंधी तूफान को उसको ठंडा करते थे सब का। इसलिए कहते प्रभुपाद का सही करते एक एक ऐसे ऐसे ग्रंथ है और ऐसे ऐसे भक्ता आप ऐसे ऐसे बजा के जैसे महाप्रभु जैसे पूरा परिकर को लेकर के आए सामने उसी तरह प्रभुपाद भी इतने सारे शिष्य है एक एक ब्रह्मांड तारीख शक्ति धरे धरे ने हम सुनते हैं लेकिन ये महाप्रभु का परिकर और प्रभुपाद का परिकर में देखने को मिलता है। ब्रह्मांड तारीख शक्ति एक व्यक्ति एक तरफ में गए तो एकदम आंधी तूफान ले आए लेकिन हमारे भक्ति भजन स्वामी महाप्रभु देखो कहीं कहाँ गए वो बता नहीं तो ब्रह्मांड में खेती में प्रचार कर दिया। इसलिए प्रभुपाद के जितने सारे जन थे वो कोई साधारण नहीं वो सबके सब प्रभुपाद का निवेदन है सबके सब है। इसलिए उसमें हमारे गुरु जी एक अंदर जब है आप लोगों ने श्रवण किया है कैसे बहुत बड़े एक उच्च परिवार में उन्होंने जन्म लिया है और कैसे भारत महाराज के पहले धर्मों के प्रति स्वाभाविक रूप में क्या निष्ठा था जगत में साधारण लोग जो धर्म ग्रंथ पढ़ते थे तो जगत में राम कृष्ण विवेकानंद इनको ही बहुत बड़े मानते हैं। इसलिए जब भारत महाराज प्रचार करने के लिए गए हमारे गुरु जी उसी समय एक धर्म का संप्रदाय गले थे धर्म एक संप्रदाय का बनने के बोर्ड बनाया था जिसमें यही लीडर थे कुछ कुछ
छात्रों ने हाँ क्योंकि बोले, लेकिन एक बहुत बड़ा साधु आया है प्रचार करने के लिए, हम उसको बुलाए यहाँ पर, क्यों ने तुमको बुलाओ? तो वहाँ पर भारती महाराज रोहबाल अपने शिष्य वर्गों को भेजे थे, वहाँ पर भारती महाराज पढ़ाए गए थे, वहाँ पर भारत महाराज जाकर के गीता का उपदेश देने धर्मक्षेत्र कुरुक्षेत्र समवेद सभा इसी श्लोक को करके बड़े गंभीर रूप में उन्होंने वहाँ पर हरिकथा बोली। हरिकथा श्रवण कर ली एवं फिर हरिकथा के बाद में गोपीनाथ मोहम्मद निवेदन सुना, ये कीर्तन और उस कीर्तन का व्याख्यान की। और जितने जैसे हम लोग उद्धव में कीर्तन करते हैं उन्होंने ऐसे सारे शिष्यों को लेकर खूब, और भारती महाराज इतने बड़े लंबे चौड़े थे भारती महाराज, कहते जब सब लोग खड़े होते थे सभी ऊपर में ये सभी ऊपर पूजा करते थे, और जब बड़े बड़े सभा होता था जब आयु वाला बल नहीं होता था प्रभुपाद जी को खड़े कर देते थे, तो भारत महाराज आप खड़े हो जाओ, भारत महाराज खड़े हो गई लोग इतने लंबे चौड़े देख करके आपके आप उनको गोली मांग जाते थे, कहते उनकी बोलो उसके बाद के अंदर प्रभुपाद बोलते थे, कहते इतना लंबा उतना मूर्ति सामन मूर्ति देख करके और उनका कीर्तन कीर्तन कथा सुन करके हमारे गुरु जी बोलते हैं मेरा तो मन प्राण चित्त पूरा पूरा चला गया उनके साथ में। अभी मैं चाहता हूँ कि साथ में साधु होने के लिए जाओ, मुझे मेरे को डर लगता है संतों का कहीं जाकर बोलूँ मैं तो लेके नहीं, मुझे तो सभी कह रहे हमारे गुरु जी आज करके देख नहीं लिखा तो मैं तो छोटे से मैं देख रही हूँ जिस हिसाब से बात करूँ, तो भाग्य महाराज समझ गए कहते क्या तुम बोलना चाहते हो, क्या बोलो कभी छोटा बच्चा है ना इसको इसको पास में बोलना चाहता हूँ, तो भाग्य महाराज को दे दिया। तो उन्होंने बोले अगर मैं भी आपके लिए संत बनना चाहता हूँ क्या मैं तो ले चलोगे, वो तो साधु वो तो बच्चे पकड़ने वाले साधु थे, वो तो प्रचार करने का यही उद्देश्य है किसी तरह से पकड़ने के लिए किसी बच्चे में डाले, कहते क्यों नहीं जब उनने साधु बने बैठने के लिए तैयार किए इतने में उनको परिवार वालों को पता चला तो आपको पता है भारत में साधारण व्यक्ति को साधु बनना कितना नहीं, उन लोगों ने जाकर पुलिस के पास रिपोर्ट कर दिया कि बाबा लोग हमारे बच्चों को पकड़ के ले जा रहे हैं अपना साथ में, अब बड़े बहुत परेशानी करके थे जिस समय वो लंच में पार्क में भी वहाँ पर जो रहती वहाँ पर पुलिस आ करके इतना सारे सारे पुलिस करे और इनको केवल जबरदस्ती उनको पकड़ करके खेल करके इनको अपना घर ले गए ले गए, तो इसलिए उन्होंने गला में टेंट थी और छोटी रख लिया था, अभी इनको पेशाब करने के लिए जाए तो उनको सामने दो दिन मिलती उनको सबसे क्या करने के लिए जाए तो चार पांच व्यक्ति को पीछे पीछे ये बाहर नहीं जाए, इसलिए रघुनाथ दास दूसरा के लिए तुरंत दिखाई पड़ता है। इसी तरह से उनको दो तीन महीना तो घर पर अंदर से बाहर जाने नहीं दिया, अकेले कहीं जाने नहीं दिया, गुरु जी ने देखा कि घर से निकलना पहले उनके एड्रेस उनको नहीं दिया था, तो एक दिन उन्होंने बहाना बनाया उन्होंने जाके गला का माला निकाल दिया क्योंकि वो काट दिए काम करके बोले बता दी कि साधु हमारा आगे थोड़ी थोड़ी खराब कर दिया उनसे सब बोल बात करके बेटा आप साधु आप कुछ नहीं बनेगी गला माला संस्कृति का ट्रेस सब की गई थी, तब घर वाले से बेचार थोड़ा बच्चा सही हो गया है, तब उन्होंने बोले एक दिन बड़े दिन हो गया बहन को घर में हमने गया है इसलिए मैं थोड़ा पंद्रह बजे को घर में जाना चाहता हूँ, इतने में जबल बात की उनको तीन महीना तो घर बाहर छोड़े थे, तब उन्होंने लोग छोड़ने के लिए बहन को घर में भेजे बाद वहीं से तो पूरा इंतजाम करे मगर मायापुर चले आए, फिर बाद में पता चला चला गया उनका नाम था सिंह शंकर बचपन का नाम, इसलिए चला गया उसके बाद उन्होंने प्रभुपाद के पास आकर के रहे निष्ठापूर्वक उन्होंने सेवा किया और ये बच्चे का मिला है जिस समय प्रभुपाद यहीं पर परिक्रमा करने के लिए यहीं पर आए थे उसी समय हमारे गुरु जी का जो सेवा था जितने सारे लोगों को जो उसने साधन में कुछ कोई बीमारी पड़ जाते थे उनको देखना और सभी को पानी गर्म करके देना खाने का व्यवस्था करना और कभी कभी हमारे गुरु जी परिक्रमा भी नहीं जाते, अगर कोई व्यक्ति बीमार पड़ जाते थे उन्होंने परिक्रमा छोड़ करके जो बीमारी जो पड़ जाते थे उनको सेवा शुश्रूषा में लगे रहते थे, अब महाराज से श्रवण किया सेवा के लिए भी उत्कंठा है, इसलिए आ करके उन्होंने संपूर्ण जीवन इतने ऊंचे घर के इतने बड़े पैसा वाला घर के लड़के हो करके भी उन्होंने जैसे एकदम गुरुवर्षों के सेवा में संपूर्ण अपना जीवन उसने आत्मसमर्पण उसने कर दिया संपूर्ण, इसलिए उसको
इसलिए पहले इनका नाम प्रभुपाद ने नाम दिया था सिंपल स्वरूप नाम रखा था और इनके प्रचार में प्रभुपाद संतुष्ट होकर के इनका उपाधि प्रभुपाद ने दिया था विद्या बागीश मतलब विद्या नहीं बागीश मतलब विद्य सरस्वती जैसे मतलब विद्या मतलब इनके विद्वता और इनके पांडित्य और इनके शास्त्र में इतने इनका गंभीर प्रवेश था मतलब इनका प्रभुपाद और ये उपाधि दिया था महाप्रदेश महाउपदेश और ये का महामहोपदेश प्रभुपाद के लिए टाइटल प्रभुपाद ने दिया है मतलब इतने सुंदर कहीं कथा इतने सुंदर को प्रचार और प्रसार करते थे और बाद में इनका जब सन्यासी मन ग्रहण किया इनका नाम था भक्ति श्री रूप सिद्धांत गोस्वामी महाराज इसलिए कहते भक्ति श्री रूप सिद्धांत के जगत में उन्होंने कौन सा सिद्धांत को स्थापित किया है कहते श्री रूप सिद्धांत कहते रूप गोस्वामी सिद्धांत को ही जगत में उन्होंने स्थापित किया है इसलिए इस अंतिम समय में हमारे गुरुदेव पच्चीस उपदेश करे गए पच्चीस उपदेश वो संपूर्ण रूप से रूप गोस्वामी का जो शिक्षा महाप्रभु रूप गोस्वामी का जो शिक्षा देकर गए थे उन्होंने अंतिम समय में हम जो अपना जो रूपांतर कहते हैं और कृष्णदास के राज गोस्वामी जो चैत्र चैतावृत में श्री रूप रघुनाथ पद रघु पर आज प्रार्थना करें सदा नर्म दास कृष्ण का इसमें हम लोग जो रूपांतर करें यद्यपि ऊपर से उनको बहुत कठोर दिखते थे बड़े कठोर है लेकिन अंदर से उतना ही कोमल है चलो बच्चा जो कठोरा ही मृदु कुछ समझ लीजिए बच्चे से भी कठोर और मृदु पुष्प से भी ज्यादा कोमल है इसलिए चलो उनका जो सिद्धांत इसलिए उनका नाम सिद्धांत बताया सिद्धांत इसलिए सारे शास्त्र के सिद्धांत को जो स्थापित किया इसलिए उन्होंने विशेष करके हमने देखा है क्योंकि हमारा शांति इसलिए रूप गोस्वामी का उपदेश देकर के हमें लास्ट में गए थे क्योंकि हम लोग रूपांतु को बौद्ध वैष्णव अब प्रभुपाद को बताया श्री रूपांतु का विरुभाव सिद्धांत भ्रष्ट है जिन्होंने रूपांतर पर जितना विरुद्ध धर्म को उन्होंने खंडन करके इन्होंने शुद्ध भक्ति को जिन्होंने स्थापन किया इसलिए हमारे गुरुदेव अभी महाराज जी श्रवण कर रहे थे जिन्होंने इस सारे वेदांत सूत्र जिस चीज को हमारे भक्तमय ठाकुर ने बताए अगर किसी संप्रदाय में वेदांत का उपदेश को समझते नहीं हो उसको संप्रदाय नहीं माना जाता है कहते हर संप्रदाय में कहते उसमें प्रस्थान त्रयी ये प्रस्थान त्रयी एक है प्रस्थान से वेदांत सूत्र दूसरा है उपनिषद अब तीसरा है भगवद गीता अगर किसी संप्रदाय में ये प्रस्थान त्रय की अगर भाष्य नहीं हो उसको किसी संप्रदाय नहीं माना जाता है शंकराचार्य होने पर भी उन्होंने भी जो प्रस्थान त्रय को उन्होंने भी बड़े किया है इसलिए प्रभुपाद ग्रंथ समय तभी उन्होंने श्रोत श्रोत मारा कहते बहुत बड़े विद्वान थे प्रभुपाद का शिष्य बड़े संस्कृत में दो हजार पढ़े प्रभुपाद कभी अपना इच्छा को यहाँ पकड़ किया था देखो हर संप्रदाय में अपना संप्रदाय के अनुरूप उनका सिद्धांत के अनुरूप भाष्य होनी चाहिए इसलिए हर संप्रदाय में चाहता हूँ हमारे गौड़ीय संप्रदाय में भी ऐसे ही प्रस्थान करे कि अपना महाप्रभु सिद्धांत विचार आदर्श का अनुरूप ये कोई भाष्य होनी चाहिए तो श्रोत महाराज कहते हैं मैंने प्रभुपाद को बात की मैंने कोशिश किया था लेकिन कहीं छोटे बड़े रूप में मैंने कभी इस चीज को प्रकाश किया था लेकिन बाद में मैंने जब सुना ये सिद्धांत गोस्वामी महाराज ये ग्रंथों को प्रकाश कर रहे हैं तो उसी समय मैं आकर के देखा सचमुच से बड़े सुंदर रूप में ये ग्रंथों को प्रकाश कर रहे हैं मैंने कहा ये प्रभुपाद की विशेष मनमिश्र था इसलिए प्रभुपाद मनमिश्र
हाँ गीता में जन्म होता है हमारे गुरु जी प्रभुवार के कार्य जो माना निश्चित को उनको इच्छा तो उन्होंने एक ग्रंथों का माध्यम में उन्होंने प्रकाशित किया है। इसलिए कहते उसमें ये लिखा है मूल सूत्र है उसके बाद में उसका टीका है उसके बाद में फिर उसका अनुवाद है फिर उसके बाद में फिर अनुभाष्य हमारे गुरु जी का अपना भाष्य जो लोग वेदांत सूत्र पढ़े उन लोगों को पता है अगर डायरेक्ट वेदांत सूत्र और बलदेव जी का भाष्य उसका अर्थ पढ़ो बहुत कठिन समझना बहुत कठिन लेकिन हमारे गुरुदेव ने उसको जो भाष्य लिखे इतने सरल रूप में लिखे तो अद्भुत है एकदम साधारण व्यक्ति भी बिना टीचर के भी वो ग्रंथ को पढ़ सकता है और उसमें एक विशेष वस्तु है कि दूसरे दूसरे संप्रदाय में ये वेदांत साधारण लोगों का जो भावना है ये वेदांत तो माया राज्यों का ग्रंथ है क्योंकि उसमें कोई भगवान का नाम है ब्रह्म परमात्मा उसमें कोई नाम तक नहीं है इसलिए ये तो मायावादी की शंकराचार्य का मूल भाषा उसको बोलते हैं लेकिन हमारे गुरुदेव ने बलदेव जी गुरुदेव ने वहां पर केवल राष्ट्र रस तक ही कहीं कहीं किसी संप्रदाय में कई सत्य रस तक बताए लेकिन हमारे बलदेव जी का मुझे हमारे गुरुदेव वह चीज उन्होंने श्रृंगार रस के को उन्होंने दिखाया ये वेदांत सूत्र जिसे हमारे भक्ति वेदांत भक्ति प्रज्ञान केशव गोस्वामी महाराज उन्होंने एक बहुत बड़ी चीज को स्थापित कर गए इसलिए सारे सन्यासी का नाम भक्ति वेदांत अपना आश्रम का नाम वेदांत समिति इन्होंने भी यही चीज को स्थापित कर गए इसलिए हमारे गुरुदेव को दिखाए इसे जन्मादर्श जता साधारण रूप में इसका अर्थ है जिनसे जगत का सृष्टि स्थिति जिससे प्रलय होता है लेकिन रस विचार में आद्य रस जन्म हो जाता जिनसे आद्य रस मतलब श्रृंगार रस जिनसे श्रृंगार रस की प्रकट होता है साधारण रूप में अध्यात्म इतर रस अन्वय इतर रूप में ही जगत का सृष्टि जिससे होता है ये साधारण अर्थ है लेकिन उसको रसिक टीकाकरण ने क्या लिखा बट अभ्यास अभ्यास मतलब जहाँ पर श्याम सुंदर अद्भुत नायक बन कर गए इतर से मतलब जहाँ पर राधा रानी कुंज से मान करके निकलते हुए चली जा रही है और श्याम सुंदर हाथ जोड़ करके हम लोग पीछे पीछे हे कृष्ण जी अगर आप रामचंद्र छोड़कर कुंज छोड़कर चले जाओगे ये बिना किसको लेकर होगा इसे जहाँ पर उन्होंने वैसे जिला मंत्र को हमारे गुरु पर जहाँ पर इस वेदांत सूत्र जैसे इसी ग्रंथ इसी में श्रृंगार रस करके दिखाया उसने इसलिए इसका नाम वेदांत है वेदांत मतलब वेद का जो अर्थ है वेद का जो सार है कहते वेद का सार क्या है कहते निगम कल्पत्र कलितम फल कहते श्रीमद् भागवत ग्रंथ है अब भागवत का सार क्या है जहाँ पर उद्धव जी ब्रज गोपियों की प्रेम की महिमा को जहाँ पर गाया करते हैं इसलिए हमारे गुरुदेव ये किसम चीज हो और गीता जैसे साधारण व्यक्ति का धारणा गीता की तो भक्ति जगत का प्लान कर रहे हैं इसको ऊपर में सर्व धर्म पढ़ते जब माप एक और शरण पड़ जाओ हाँ उसको बाद में ये मंदिर उपदेश उसको बाद में इस शरणागति की बात आती है लेकिन हमारे गुरुवर्ग में पर महाराज ने जहाँ पर जब ब्रह्म ही ब्रह्म शब्द वहां पर रस ब्रह्म की स्थापना करते हैं इसलिए उपनिषद में भी चीज पेश है इसलिए प्रस्थान त्रय में हमारे गुरुदेव यहाँ पर राधा कृष्ण की श्रृंगार रस की चरण का जहाँ पर प्रकाश किया है इसलिए उनका नाम रूप सिद्धांति मतलब रूप गोस्वामी का जो सिद्धांत हो जगत में जिसने अच्छे तरह से स्थापन और दर्शन हुए और वो कहते हैं कहते वैष्णव जन को ये बताया तब कथा में तुम सबसे जीवन यहाँ पर भूमिका देना बताया ये सर्वश्रेष्ठ दानी है कहते कौन है सर्वश्रेष्ठ दानी जो कथा को दान करते हैं हुए। लेकिन जो कथा भी प्रचार की ब्रह्मचारी अवस्था में उन्होंने बड़ा जोर जबरदस्त उनके प्रचार किया संन्यास के बाद में भी इसे उन्होंने बेहद ये सकाम मृदंग जीवन के मृदंग रूप में उन्होंने सर्वत्र प्रचार प्रसार किया और उन्होंने बृहद मृदंग रूप में एक प्रचार प्रसार किया लेकिन जो ग्रंथ चिरस्थायी रूप में रह करके जगत में जीव विशेष पुरुषों के जीव कल्याण करे वो तो चले गए अभी उनका ग्रंथों को पढ़ करके हम लोग अभी अपना नृत्य नृत्य मान रहे हैं इसी विषय में हमारे गौड़ी संप्रदाय के इसके तीन व्यक्ति हुए जो कि प्रभुपाद को बाद में ये ग्रंथों प्रकाश में विशेष तीन व्यक्ति हुए एक तो हमारे गुरुदेव हुए उन्होंने विशेष रूप ग्रंथ का ध्यान दिया दूसरे हुए हमारे
हमारी गुरुदेव ने कर प्रभुपाद के बाद में हमारे गुरुदेव ने जिसे शुरू किया क्योंकि उसके बाद में हमारे भक्ति वेदांत स्वामी महाराज ने बहुत सारे ग्रंथों को उसके बाद में ट्रांसलेट प्रकाश कर दिया। अब तीसरी हमारे महाराज ने हमारे महाराज जी जितने इंग्लोक किया था उससे ज्यादा ग्रंथ हमारे महाराज ने प्रकाश किया। मुझे लगता है कि बुद्धि भाषियों के लिए हमारे महाराज का जो औलाद है मैं जहाँ तक मैं बात बोलता हूँ हमारे महाराज का जो हिंदी ग्रंथ में जितने हिंदी भाषियों के लिए जो अवदान है साथ हिंदी भाषियों के लिए इतने महान अवदान किस तरह प्रकाश किया। मुझे लगता है जितने ग्रंथ प्रकाशित किया है हमारे महाराज के ग्रंथों को जितने सिद्धांत तत्वदर्शन ये सब चीज को महाराज जितने रूप में ग्रंथ प्रकाशित किया आप गिरते गिरते थक जाओगे जो भविष्य युग आएगा हाँ तभी सब ग्रंथों को पढ़ करके हम लोग धन्यवाद करने वाले उन्होंने ये दोनों को एक स्थान पर देखा है इसलिए अपना मंदिर जाइए हर मंदिर में गुरुदेव ने मंदिर स्थापित किए लेकिन उसने भारत महाराज को स्थापन करके यही मठ का प्रतिष्ठा है इनका इनका उपदेश इनका अनुदर्शन इसलिए उन्होंने दीक्षा गुरु को उन्होंने बहुत शिक्षा गुरु को उन्होंने बहुत श्रेष्ठ रूप में स्थापन किया है। इसलिए महाराज की प्रबंध पर्यटकों में इन चीज को दिखाया कभी कभी इसलिए दीक्षा गुरु शिक्षा गुरु में कोई भेद उन्होंने नहीं देखा उन्होंने बराबर रूप में प्रभुपाद प्रति उनका विवेक उनको निष्ठा है उनका भक्ति विवेक भारतीय गोस्वामी प्रति भी उनको उतना ही निष्ठा है इसलिए उन्होंने दिखाया। इसलिए दीक्षा गुरु को जाने कृष्ण रूप शिक्षा गुरु यदि ये कृष्ण स्वरूप अतः उसी में जो कृष्णदास गिरिराज गोस्वामी इसलिए बनने गुरु इसलिए उन्होंने सर्वप्रथम उन्होंने बहुवचन उन्होंने प्रयोग किया है एक वचन बल तो गुरु नहीं बने वो गुरु बहुवचन प्रयोग करते हैं यदि हमारे शिक्षा गुरु एवं दीक्षा गुरु यानी एक साथ उन्होंने प्रणाम प्रणाम करते हैं इसलिए ये चीज दिखाया। और हमारे गुरुदेव उनका जो मन उन्होंने ये मंदिर में इतने लीला हम देखते हैं महाप्रभु और कृष्ण का लीला ये सर्वप्रथम हमारे गुरुदेव ने अपना मंदिर सर्वप्रथम बनाया साधारण लोगों का ये क्या बना दिए केवल शंकर बना दिए लेकिन बाद में लेकिन उनका जो दृष्टि था उनका यही कारण था कि कलयुग का जीव है ये सहज रूप से ग्रंथ शास्त्र पढ़ने वाले नहीं कृष्ण लीला महाप्रभु लीला पढ़े नहीं ये लोग कलयुग का जीव है लेकिन अगर चित्र रूप में अगर कुछ कर लेंगे तो जितने लोग आएंगे कम से कम इसको किसी ने हमारे गुरुदेव विशिष्ट कर दिया था जितने सब लोग आएंगे सबसे बीमा महाप्रभु ने अगर कोई चित्र देख लेते अगर किसको समझा हो आसन से जुड़ा के बैठ जाता है। इसलिए साधारण व्यक्ति और हमारे मंदिर में जो गए होंगे देखोगे पूरा दिवाली कृष्ण तत्व प्रेम तत्व भक्ति तत्व अभिनय तत्व साधन तत्व महाप्रभु तत्व राधा तत्व कृष्ण तत्व पूरा लिखा हुआ है उसका सारा से सब तो लिखा हुआ भक्ति ठाकुर जो उसका सारे तरीके से लिखा हुआ कम से कम मंदिर में आएंगे वैसे तो जब बढ़ेंगे नहीं अगर कम से कम यहाँ पर आएंगे तो कम से कम इस सब तत्वों को तो पढ़ सकते हैं। इसलिए हमारे गुरुदेव ने हमारे जितने मंदिर है मतलब साक्षात रूप में बात करता है ऐसे मंदिर है इसलिए उनका बहुत सारी अवदान वैसे उनका बहुत बहुत सारी है मैं जितने सारे बात बताया मैंने हृदय से बोलता हूँ मैंने अपना मंदिर से ये सब चीज को अपने सिखा दी केवल महाराज का सिंचर मेरा आ करके
महाराज जी जब उनको गुरु जी का समय देते तो बोलते हैं बड़े सुंदर जो तरस करता था देखो अपना शुरू से यही शिष्य है कि गुरु जी को प्रति कितने भावना और गुरु जी को एक एक विचार से कितने सुंदर को काफी करता ये चीज को मैं जितना बोलता हूँ संकल्प महाराज से सब स्वीकार हुआ है इसलिए मैं कोशिश करता हूँ अपने गुरु जी को मैं इसलिए कि हमारे गुरु भाई लोगों ने खुश चीज ग्रहण नहीं कर पाए इतने अच्छे गुरु जी को मैं जो कुछ बहुत परिपक्व कोशिश कर रहा हूँ कि महाराज की कृपा महाराज का सीखा हुआ वस्तु कही मैं कोशिश कर रहा हूँ मेरे गुरु जी को महाराज की महाराज का इसलिए हम महाराज के चरण प्रणाम करते हैं आशीर्वाद करें ऐसे रसिक भक्त ऐसे गुरु भक्त जैसे जन्म जन्मा में महाराज जैसे मिले तो हमारे जीवन में हो जाएगा अभी हम लोग पुष्पांजलि देने के लिए चल रहे हैं श्री गुरु चरण पर घर लो और हम लोग Oh,
Thank you.
Oh,